हाय गाइस, काफ़ी दिनों से मेरी वीडियो नहीं आ रही थी। तो उसकी रीज़न ये है कि मैं मेरे भाई मिलके बर्ड हाउस बना रहे थे। फाइनली ये बन चुका है गाइस। देखिए कैसा लगा आप लोगों को। अब लाना है बर्ड्स को। सब मेरे रूम में देखिए सब घूम रहे हैं। एक ऊपर बैठा है कबर्ड के ऊपर, एक पंखे के ऊपर बैठा है। सबको पकड़ के डालना है अंदर। ये लोग का रिएक्शन चेक करना है। आप लोगों को ये लोग का रिएक्शन दिखाते हैं अंदर जाके कितना खुश है ये लोग। आप में से काफ़ी लोग पूछ रहे थे ये कौन सा बर्ड है। ये ब्लैक कलर, ये है जावा स्पैरो। काफ़ी काटते हैं गाइस। ये अंदर एक रिलीज़ हो गया। ये कितना खुश है अंदर जाके। और ये भी चला गया। ये जो वाइट वाले देख रहे हैं आप लोग, इसके 4 बच्चे हैं। उन्हें भी अंदर डालेंगे अभी। देखिए कैसा लगा है आप लोगों को केज। और ये लास्ट वाला भी चला गया अंदर जाके। काफ़ी खुश हैं ये लोग। अब ये लोग के बच्चे लोग को भी डालेंगे। 4 बच्चे हैं इसके। ये 2 है। ये 2 को अंदर डाल देते हैं। काफ़ी प्यारे बच्चे हैं ना गाइस। ये भी अंदर चला गया। सब 15-15 20 दिन के बच्चे हैं सब। और ये और एक और है। तीनों में भी